ये मिलेंगे आपको 22,000 के हिसाब से। गोश्त के हिसाब से भी रेट लगाए ना, फिर भी इनका ज्यादा रेट बनता है मेरे भाई। और इतना मंडी क्यों कम है? अच्छा, पहले से तकरीबन कितना सस्ती है मंडी? 8,000, 10,000, 15,000 जानवर। 8 तो 10,000, 15,000 मंडी पहले से सस्ती है। और आपके सामने मेरे भाई और भाई कहते हैं 8 तो 10,000, 15,000 ये मंडी पहले से सस्ती मंडी है। अभी फ़ायदा उठाए मेरे भी, अभी खरीदारी करें क्योंकि घास पट्टी है ही नहीं, ये मजबूरी तौर मेरे भी आपको ये जानवर देने लगे हैं। अभी आप में एक पैसे की 23,000 के हिसाब से, 23,000 के हिसाब से मेरे भी आपके सामने ये बता रहे हैं। और इंशाल्लाह रब्ता करें मेरे भी डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट माशाल्लाह मैं आपको पूछ के बाकी भाइयों से रेट वगैरह भी लेंगे मेरे भाई। जो दोस्त गोट फार्मिंग करना चाहता है मेरे भाई, उन दोस्तों को गुजारिश करता हूँ मेरे भाई, आपने अगर गोट फार्मिंग करनी है ना, आप भेड़ों की गोट फार्मिंग करें। भेड़ों की गोट फार्मिंग में अल्हम्दुलिल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा मिल सकता है। अगर आप हर साल में ना कुर्बानी का सीज़न लगाते हैं, मुंदरे खरीदते हैं, मुंदरे की बजाय आप भेड़े रखें, आपके पास होके ये बच्चे देंगे इंशाल्लाह, उसमें आपको ज़्यादा फ़ायदा भी हो सकता है मेरे भाई। जो दोस्त और जानवर लेना चाहता है मुझसे रब्ता करें मेरे भाई। मैं 200 रुपया फ़ी जानवर का इनाम लूँगा, उसमें मेरी जिम्मेवारी और गारंटी भी होगी। उसमें मैं अल्हम्दुलिल्लाह 3-4 हज़ार इंशाल्लाह मेरे भाई मैं आपको जानवर भी आपको मुनासिब आपको करा के दूँगा। बाकी पूरे मंडी का इंशाल्लाह आपको विजिट कराते हैं। जो डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट है मेरे भी, वो अपने भाइयों को दोस्तों को बताते हैं डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट क्या है। मंडी महंगी है सस्ती है, आज इस वीडियो में आपको कंफर्म हो जाएगा। वेलकम बैक। आज मेरे दोस्त मैं डेरा गाजी खां की भेड़ों वाली मंडी पे मौजूद हूँ मेरे भी। आज डेरा गाजी खां की भेड़ों की मंडी की नई अपडेट मेरे भी आपको देने लगा हूँ। आज डेरा गाजी खां की मंडी की क्या सूरत हाल है मेरे भाई, एक एक बात इंशाल्लाह मेरे भाई मैं आपको तफसीलन आपको बताऊंगा, आपको समझ आनी चाहिए मेरे भाई। आज रेट पूछ के आगे आपको बताएंगे। बच्चों वाली भेड़े भी अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखाएंगे, कुछ गब्बन भी दिखाएंगे, खाली भी दिखाएंगे। मंडी का काम है, मंडी पे तो मेरे भाई आपको पता है हर तरह का जानवर होता है। आज हर तरह के इंशाल्लाह आपको जानवर की आपको वीडियो बना के दिखाऊँगा। जानवर माशाल्लाह ज़्यादा आए हुए हैं आज। भेड़ें मुझे ज़्यादा नज़र आ रही है माशाल्लाह। आज मुझे लगता है पहले से लो नज़र आएगी। बाकी भाइयों से रेट वगैरह भी लेंगे मेरे भाई। जो दोस्त गोट फार्मिंग करना चाहता है मेरे भाई, उन दोस्तों को गुजारिश करता हूँ मेरे भाई, आपने अगर गोट फार्मिंग करनी है ना, आप भेड़ों की गोट फार्मिंग करें। भेड़ों की गोट फार्मिंग में अल्हम्दुलिल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा मिल सकता है। अगर आप हर साल में ना कुर्बानी का सीज़न लगाते हैं, मुंदरे खरीदते हैं, मुंदरे की बजाय आप भेड़े रखें, आपके पास होके ये बच्चे देंगे इंशाल्लाह, उसमें आपको ज़्यादा फ़ायदा भी हो सकता है मेरे भाई। जो दोस्त और जानवर लेना चाहता है मुझसे रब्ता करें मेरे भाई। मैं 200 रुपया फ़ी जानवर का इनाम लूँगा, उसमें मेरी जिम्मेवारी और गारंटी भी होगी। उसमें मैं अल्हम्दुलिल्लाह 3-4 हज़ार इंशाल्लाह मेरे भाई मैं आपको जानवर भी आपको मुनासिब आपको करा के दूँगा। बाकी पूरे मंडी का इंशाल्लाह आपको विजिट कराते हैं। जो डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट है मेरे भी, वो अपने भाइयों को दोस्तों को बताते हैं डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट क्या है। मंडी महंगी है सस्ती है, आज इस वीडियो में आपको कंफर्म हो जाएगा मेरे भाई डेरा गाजी खां की मंडी के। आज दिन जो है मेरे भाई आपको बता दो बुध का दिन है और न्यू अपडेट मेरे भाई आपको डेरा गाजी खां की मंडी की बुध की आपको न्यू अपडेट मेरे भाई आपको दिखाने लगा हूँ। बाकी आपको बैक कैमरे से इंशाल्लाह आपको पूरी मंडी का आपको विजिट कराता हूँ इंशाल्लाह मेरे भाई आपको मज़ा आएगा इस वीडियो में। सबसे पहले मेरे भाई मैं ना आपको बच्चों वाली मेरे भाई आपको भेड़े दिखाने लगा हूँ मेरे भाई। आपको इंशाल्लाह जो भेड़े आपको दिखाऊंगा अच्छी क्वालिटी वाली आपको ज़बरदस्त आपको भेड़े आपको दिखाऊंगा। वीडियो मुकम्मल आपने देखी होंगी, इस वीडियो में आपका बहुत ही दिल खुश होगा, लेकिन रेट आपको इंशाल्लाह मुनासिब मिलने वाले हैं। बाकी भाई से मालूमात लेते हैं क्या मालूमात देता है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। अच्छा भाईजान आप ये बताएं और टोटल जानवर आपके पास कितनी है? अच्छा सबसे पहले ये बताएं और टोटल जानवर 6 दिखा रहे हैं, ये फीमेल दिखा रहे हैं मेल दिखा रहे हैं? दोनों नारा है। और बच्चों वाली भेड़ मेरे भाई आपको दिखा रहा हूँ, दोनों इसके नीचे और मेल हैं। और ये भेड़ है ना, और ये देखे माशाल्लाह आपके सामने में जो दोस्त लेना चाहते हैं ना रब्ता करें इंशाल्लाह। बच्चों वाली भेड़े में मिलेगी और गब्बान भी भेड़े आपके पास भाई के पास है, ये भी मिलेगी। और आप इसका हमाना देखें माशाल्लाह, ये होती है मेरे भी नस्ल की पहचान। बाकी मेरे भी आपको नकोड़े आपको फेस दिखाता हूँ और आपने कैसी भेड़ रखनी है, आपको कैसी भेड़ आपको फ़ायदा दे सकते हैं। आप इस भेड़ का आप नकोड़ा देखें माशाल्लाह, ये चीज़ होती है मेरे भी प्योर की पहचान। मेरे भी अगर प्योर की पहचान करें, अच्छी चीज़ लेनी है ना, आप ऐसी चीज़ रखें इसमें आपको बहुत ही मेरे भी आपको फ़ायदा मिल सकता है। बाकी मंडी के जो ओरिजिनल रेट है ना, वो भाई से पूछता है मंडी के ओरिजिनल रेट क्या है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान वो अब आप रेट बताएं जो डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट हो।
यार फैन बता जिसमें एक पैसे की कमी पेश ना हो। हाँ पक्की 30,000 के हिसाब से बच्चों वाली बेड भी साथ मिलेगी। 5 बेड़े गब्बन भी भाई कहते हैं तैयार, वो भी आपको साथ मिलेंगे 30,000 के हिसाब से। और आपको इनका भी हमारा दिखाता हूँ, ये भी देखे माशाल्लाह ये चीज़ मेरे भी खीरी बच्ची है और बच्चों वाली भेड़ भी 2 बच्चे हैं, दोनों मेल है, वो भी आपको 30,000 की मिलेगी। लाट लें आपको 30,000 के हिसाब से मिलेगी मेरे भाई। बाकी आपको और भी भेड़ें आपको दिखाता हूँ, ये भी माशाल्लाह आपको 3 भेड़ें आपको दिखा रहा हूँ। ये भी मेरे भाई आपने भेड़ें चेक करनी होगी। इसका भी भाई सर लेते हैं, इनकी क्या डिमांड करते हैं भाई? क्या डिमांड कर रहे हो? फाइनल कितने के देंगे? आपके सामने मेरे भी 53,000 इनका मालिक रेट बता रहे। और गब्बा ने खा लिया है और एक खा लिया और 2 गब्बन। कितना टाइम की गब्बन है? फाइनल बताओ जिसमें एक पैसे की 53,000 के हिसाब से। 53,000 के हिसाब से मेरे भी आपके सामने ये बता रहे हैं। और इंशाल्लाह रब्ता करें मेरे भी डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट माशाल्लाह मैं आपको पूछ के आगे आपको बता रहा हूँ। बाकी इंशाल्लाह आपको मजा आएगा। बाकी और भी भेड़ें मेरे भैया आपको दिखाता हूँ। ये भी माशाल्लाह ये भेड़ें देखें और इनकी भी भैंस है और नस्ल की पहचान करते हैं। और इनके पास कितनी भेड़ें हैं माशाल्लाह। ये डेरा गाजी खां की और बौद्ध वाले दिन की मंडी माशाल्लाह आपको वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। ये डेरा गाजी खां की बौद्ध वाले दिन मंडी है। बाकी ये जानवर भी मेरे भी आपने चेक करने होंगे और इंशाल्लाह आपको मजा आएगा। आप कुर्बानी आप मेरे भी कुर्बानी का सीज़न मुंद्रे लेते हैं ना, मुंद्रे से वही आप भेड़े रखें आपके पास होंगे ना, ये मुंद्रे देंगे इंशाल्लाह, उसमें आपको फ़ायदा ज़्यादा मिलेगा। माशाल्लाह भेड़ें बहुत ही हैवी क्वालिटी की माशाल्लाह ये भेड़ें आपको दिखा रहा हूँ। और मुझे तो ये माशाल्लाह ये तैयार ही नज़र आ रही है माशाल्लाह आपके सामने माशाल्लाह बहुत ही अच्छी क्वालिटी वाली भेड़ें। भैया कितनी भेड़ें हैं? 10 भेड़ें। क्या डिमांड कर रहे हैं? फाइनल कितने के देंगे? फाइनल देने वाली बात क्यों जिसमें एक पैसे की कमी पेशी ना हो। 30,000 के हिसाब से। और गब्बन कितने टाइम की हैं? 4 महीने 5 महीने और 3 महीने 4 महीने 5 महीने के वो मतलब है ऐसे है। वो भेड़े भी है जिसकी डेट बिल्कुल करीब है बच्चे देने के। 10 भेड़े इस भाई के पास खड़ी है मेरे भाई। आपको 30,000 के हिसाब से इंशाल्लाह ये भेड़े आपको मिल जाएंगी। बाकी रेट अलहमदुलिल्लाह बहुत मुनासिब अलहमदुलिल्लाह है। अच्छा भाईजान ये बता, ये डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट है या फेक है? ओरिजिनल रेट है ना। और आपके सामने मंडी के ओरिजिनल रेट मेरे भी आपको पूछ के आगे आपको बता रहे। बाकी ये भी माशाल्लाह 3 भेड़ें खड़ी हैं, इनका भी भाइयों से रेट पूछते हैं इनकी क्या डिमांड करते हैं मेरे भाई। इंशाल्लाह आपको मंडी के आपको पूरी का विजिट कराने लगा हूँ मेरे भाई। आपको मजा आएगा क्योंकि मेरे भाई जितना भेड़ें आपको चाहिए आप रब्ता करें इंशाल्लाह उतना भेड़ें आपको मिलेंगे। आप मेरे भाई 5 लाख से काम करते हैं 20 तो 25 लाख रुपया आप आराम से 6 महीने में आप कमा सकते हैं। क्यों नहीं मेरे भाई आप काम करते हैं बिजनेस कर अपने कारोबार में बिजनेस में बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह बरकत है। भाई क्या डिमांड कह रहे हैं? 25 फाइनल कितने के देंगे? 22,000 के हिसाब से। ये मंडी पहले से लोग क्यों, उसकी वजह क्या है? गाहक कस्टमर नहीं आ रहा। और आपके सामने भाई कहते हैं गाहक और कस्टमर नहीं आ रहा, उसकी वजह से हम रेट सस्ता दे रहे हैं। पहले से मंडी तकरीबन कितनी कम है? 4-5 हज़ार। अच्छा आपके सामने भाई कहते हैं 5-4 हज़ार का रेट का पहले का फ़र्क है मेरे भाई। ये भी माशाल्लाह आप भेड़ें देखें माशाल्लाह। और हर तरह की मेरे भाई आपको भेड़ें दिखाता हूँ मेरे भाई क्योंकि आपको अच्छी नस्ल की भी भेड़ें दिखाता हूँ, नॉर्मल नस्ल की भी भेड़ें आपको दिखाता हूँ मेरे भाई। जो आपका दिल करे आप वही लें मेरे दोस्त, इंशाल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। बाकी इनका भी भाई से और रेट वगैरह लेते हैं, इनकी डिमांड पूछते हैं भाई क्या डिमांड करते हैं। गब्बा ने खा लिया पूरी सूरत हाल जो भी सूरत हाल है ना इंशाल्लाह मेरे भाई आपको पूछ के इंशाल्लाह अपने भाइयों को और बताएंगे। ये डेरा गाजी खां की मंडी पे ये जानवर मौजूद है। बाकी इनका भी भाई से राय लेते हैं क्या डिमांड करते हैं। भैया क्या डिमांड कर रहे हो? 25,000 के हिसाब से। फाइनल कितने के देंगे? 22,000 के हिसाब से। गब्बा ने खा लिया है 2 खाली 4 गब्बन। 2 कौन सी हैं? ये वाली 2 ये जो करे मेरे भाई। और ये भाई कहता है ये वाली दोनों खाली उन्होंने सेट पे रखी हुई है। ये 4 जो है ना ये गब्बन भेड़े हैं। और कितने सूए में है? दूसरा सूए में। आप इनके हुस्न आप इनके नकोड़े मेरे भी आपने चेक करने होंगे। दूसरा सूए में ये मिलेंगे आपको 22,000 के हिसाब से। गोश्त के हिसाब से भी रेट लगाए ना फिर भी इनका ज़्यादा रेट बनता है मेरे भाई। और इतना मंडी क्यों कम है? अच्छा पहले से तकरीबन कितना सस्ती है मंडी? 8,000 10,000 15,000 जानवर। 8 तो 10,000 15,000 मंडी पहले से सस्ती है।
और आपके सामने मेरे भाई कहते हैं 8 तो 10,000 15,000 ये मंडी पहले से सस्ती मंडी है। अभी फ़ायदा उठाए मेरे भी, अभी खरीदारी करें क्योंकि घास पट्टी है नहीं, ये मजबूरी तौर मेरे भी आपको ये जानवर देने लगे हैं। अभी आप मजबूरी का फ़ायदा उठाएं, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा मेरे भाई। आपको जितना भेड़े चाहिए, 10 चाहिए, 50 चाहिए, 100 चाहिए, जितने भी भेड़े चाहिए इंशाल्लाह मेरे भी आपको मिलेंगे। बाकी उम्मीद है मेरे भी मैंने कि आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई है मेरे भी। अगर मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आपने भाई को गुजारिश कर दो मेरे भी, आपने सिर्फ मेरा चैनल लाजम सब्सक्राइब करना होगा।